अभी मैं अपनी गाड़ी को चला रहा था तो गाड़ी के पीछे से कट की आवाज़ आ रही थी, तो मेरा ध्यान बार बार उस कट की आवाज़ पे जा रहा था। देखता हूँ कट की आवाज़ का रीज़न क्या है। जरा मोटर के नीचे से मैंने गाड़ी को भी रोका है, तो मैं देखता हूँ कि कट की आवाज़ का रीज़न क्या है। तो यहाँ पर मैंने देखा, यहाँ पर एक पत्थर फंसा हुआ था जिसके कारण कट की आवाज़ आ रही थी। तो आप इस आवाज़ को इग्नोर ना करें, एक बार ज़रूर देख लें, जिससे आपको पता चल जाएगा कि भविष्य में इसी कट की आवाज़ पत्थर के कारण आ रही है, कोई दूसरी कारण से नहीं आ रही है।